हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बायोकॉफ मिंट सिरप के बारे में बताने वाला हूं, जो कि बहुत ही अच्छा कफ सिरप है और बायोकेम कंपनी द्वारा बनाई गई दवा है। और यह दवा आपके लिए सर्दी, जुखाम, छींक, खांसी। और नज़ला, नाक का बहना, इन सब बीमारियों में बहुत अच्छे से फ़ायदा करता है। इस दवा को कैसे पीना है, इस दवा का क्या साइड इफ़ेक्ट है, इस दवा का क्या रेट है, इस दवा का क्या कंपोजिशन इसमें होता है, ये सारी जानकारी आपको देखने के लिए हमारे इस चैनल पर जा करके इसकी पूरी वीडियो देखें। धन्यवाद।